Not a problem. Okay. No. किसके भरोसे जा रहा मैं? किसके भरोसे मैं भी जा रहा हूँ? मैं भगवान के भरोसे जा रहा हूँ। अरे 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 भैया, I need a weapon. कहाँ से भाई? गन दो, एक गन दो, दो गन हो गई आप पे। No. डैमेज करनी है यार। अरे बंदा है इधर, डांसर भाई। गन है उस पे, कुछ है? बंदा आ रहा है अपने पीछे, देखो डांसर भाई, मेरे पीछे बंदा आ रहा है। देखो देखो, कवर दो मुझे। बंदा आ रहा है, देखो मेरे पीछे। डांसर भाई कवर दे दो। वो रेड क्या आ रहा है? उसको भी दो। देता हुआ है। अरे यार, बस बस, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया। बस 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 बस, हो गया काम। थैंक्स थैंक्स भाई, क्या गंदा बचाओ, मैं दोनों तरफ से बंदे आ गए थे। कितनी चाहिए? ठीक है। I got अरे डांसर supplies. भाई, आप ऐसा कर। मैं तो लूट करने जा रहा था थोड़ी सी, चलो। ऊपर बंदा है। नहीं, ऊपर नहीं है, ऊपर नहीं है। मेरे को लगा कुछ है, बंदा नहीं है। बंदा लेफ्ट में, लेफ्ट में बंदे हैं। Watch out. एक नॉक। तीन बंदे हैं उधर, चलो आओ आओ, रश कर रहे हैं। किधर Watch बंदा है? out. देख के, तीन बंदे हैं। रंजीत आराम से। एक और है, एक और है, देख के। ये तो नहीं डांसर भाई, 5 की एमओ। कितनी सारी पड़ी क्यों है? खा रहा था क्या? मैं सोचा भाई कौन खा रहे थे, जल्दी जल्दी पेटियां खाली हो रही है उसमें से। कितनी सारी एमओ भाई पड़ी है नंबर बताओ। दीप 7 की पड़ी लो, कितनी सारी चाहिए बताओ। कहाँ पे? और एक्स्ट्रा कॉस्ट और एक्शन कीमत से। दो है मेरे पे पेन किलर। बंदे आए कहाँ पे?
Let's go. Watch out! I got Level 2 supplies. I got supplies. हाँ मिल गया लेवल 2 है। 500 करीब में। तो भाई आ जाओ गाड़ी चलाओ। मेरी ना फोर Marked a व्हीलर है। vehicle. Get in the car. तो बैठो तो भाई। पहले बैठो तो बाइक भी सीधी खड़ी होगी। अबे अबे तक गेम तो ए यार मुझे पता था इधर रैंप है। No. अरे डांसर भाई हाँ हाँ मेरे पे नहीं है। Get in the इसे car. खरीद लो ना, मेरे से ले लो सिक्के ले लो। Watch out! सामने फोर व्हीलर है, चलो रूम में चल रहे हैं फटाफट पहले। Okay. ये लो। I got supplies. बदतमीज ने उठाया ये नंबर 4 6 गिरा मेरा। अरे ये नंबर 4 ने उठा लिया मेरा 6x। अभी मैंने सिक्को से खरीदा था। Get in the car. Let's go. तो साला लक्की ने उठा लिया। मैं ये सोच में I got 6x आ गया अभी तो मैंने गिराया खरीदा है। ये ले इसको कर। हाँ ले लिया। मैं अभी तो खरीदा भाई अब आया तक नहीं दिख नहीं रहा। Get in the car. अभी तो पिक नहीं होता क्या? मतलब ऑटो पिक हो जाता अबे है तो। बैकपैक में जगह नहीं थी ना मैं खाली कर रहा था सोच रहा था क्या पैक उसमें मंगाया मुझे पता था किसी का गिरेगा। ओ बंदे के Get in the car. बंदे डांसर भाई बंदे। गाड़ी है टेंशन भाई सामने से गाड़ी रुकी है यहाँ पे। तो ये कौन मार रहा है डांसर भाई ये लो। Watch out! रिकॉल करो साथ के साथ। कहाँ पे? अबे जोन आ गया इधर। बचाओ। गाड़ी लेके कौन भग रहा है भाई? मैं रिकॉल करने जा रहा हूँ ना। अभी ये तरह I'm recalling a teammate. अच्छा यहीं पे है क्या? देखा नहीं मैंने। Thanks. डांसर भाई मैं आप भी आ रहा हूँ सीधा ऊपर कूद रहा हूँ आपकी बिल्डिंग में है। मैं मरना नहीं चाहता बड़ी मुश्किल से जिंदा हुआ हूँ। हेल्थ नहीं है मेरे पास बढ़िया।
बंदा कहाँ है? Awesome. लॉबी में। ऐसे ही होता है। बेटा मेरे को जोन के बाहर जाना पड़ेगा, हेल्थ चाहिए मुझे, मेरे को अपनी पेटी अभी एक लूटनी ने पड़ेगी। पेटियां पड़ी है दूसरे यार। पता है, अरे डांस भाई मैंने अभी भी 6x खरीदा था। अबे मेरा पैसा बर्बाद हो ले, जाएगा, तू फोरेक्स ले मेरा ले मेरे से पैसा बस। बर्बाद। और बता, 4x तो मैं चलता ही नहीं मेरे से। बंदे है सामने? हाँ लगेगी। नहीं बंदे नहीं है, बंदे नहीं है, बंदे नहीं है, बंदे नहीं है। ड्रॉप पे चले, जान से भाई ड्रॉप पे जा रहे हैं, चलो। AKM पड़ी है, बैरल पड़ी है, चाहिए ले ले। आ रहा हूँ, AKM ले रहा हूँ, बैरल ले रहा हूँ, M4 तो है कि मेरे पे। यहाँ पड़ी है, मार्क कर दो। Marked a location. आया प्लान कैंसिल। मिस्टीन में आ गया, मिस्टीन। I got supplies. यहाँ एक किल नहीं हुआ मेरा। चिकन डिनर एक हुआ है। हाँ कंपेरेटर चाहिए, कंपेंसेटर पड़ा हुआ है। बंदे हैं सामने। इतने मेरे पे हेल्थ किट नहीं है बस। कहाँ दिख रहे कोई? मैं Watch out. ओहो, मैंने भी हेल्थ लो करी थी इसकी ध्यान से भाई। Watch out. मतलब रिवाइव हो जाएगा इसका। ओ इतनी देर में तो हो जाएगा। है कौन सी बिल्डिंग में? और भी ध्यान रखना ध्यान से भाई। 4v Watch out. Watch और out. तो होगा लेकिन Come to me. फिर भैया खेलना मत उसको। बंदे आसपास है। हाँ वही। कौन छत पे मार्क करना, उसी पे है क्या जिस पे नॉक करा था आपने? आपके घर की सामने वाले घर में। Watch out. दिखा ओए। तो मैं नेटफ्लिक्स में कर दिया। जोन आ रहा है, जोन में जाना होगा। कन्नू जोन में चल। मैं नहीं, वो साले ने स्मोक कर दिया कुछ जगह पर। कब निकल सकते हैं जोन में? निकलो। चल आजा। आगे में वो भी मार दिया। इसने मारा तेरे को? पीछे से मारा, पता नहीं किसने। अपना ही बंदा था क्या नीट करने वाला? No.
Watch ये out! डांसर पे इधर नेट करो, इधर इस पे नेट करो सीढ़ी पे। डांसर भाई सीढ़ी पे नेट करो, जमा करा है। Watch out! मैं जोन में जा रहा हूँ। वही मैं कह रहा हूँ। डांसर भाई पीछे पड़ गई मुझे, अरे यार। स्मोक करना, स्मोक करो भाई मेरे आसपास। Awesome. स्मोक स्मोक, अच्छा स्मोक तो कर लो अपने आसपास ही। लेफ्ट में दिखा रहा है, सामने से एक राइट से कूदता हुआ आ रहा है। मौली गिला दी।